राधे कृष्णा। अगर आपको एंजल नंबर 666 या 6666 बार बार दिख रहा है तो समझ जाइए कि जिस भी सिचुएशन से आप निकल रहे हैं या जिस भी सिचुएशन में आप अभी हैं, ये आपको बहुत कुछ सिखा कर जाने वाली है। एक पत्थर को ना तराश कर ही हीरा बनाया जाता है, इसीलिए ऐसी सिचुएशन में आपको यूनिवर्स को थैंक यू कहना चाहिए, ग्रेटफुल रहना चाहिए और ये समझने की कोशिश करनी चाहिए कि ये सिचुएशन मुझे क्या सिखा कर जा रही है, क्या लेसन देकर जा रही है। थैंक यू।